Hello friends, welcome to ProTalent and I'm Nitin Parmar. I welcome you all for this very important CAT guidance module number 2, session number 2, wherein we are discussing something very crucial about your preparation. Dosto, we understand that different kinds of students will require different kind of preparation. There is nothing like one size fits all kind of preparation methods. And that's the reason why I have actually provided this video wherein I'm going to discuss in detail about how different students are requiring different kind of preparation and what they should do. This is what I'm going to discuss. First and foremost, I'm going to identify that what kind of students are you. Possibly you are finding out. Okay, I'm just giving you parameters on which you can judge yourself, you can identify current status of yours, and based on that you will decide what kind of students are you. Dosto, maine aapke liye teen parameter banaye hain, theek hai? For example, pehla parameter hai concepts and theory, theek hai? That means how strong are you with your concepts and theory? Have you completed them fully? आपने उसको पूरा कंप्लीट कर दिया है क्या? हाँ, बहुत अच्छी बात है. अगर ना आधा किया है या आपने कुछ भी नहीं किया है, सो यू आर अ डिफरेंट लेवल. देन द थर्ड कैटेगरी, सॉरी, द सेकंड पैरामीटर वुड बी मॉक्स. आर यू टेकिंग मॉक्स? आर यू टेकिंग देम रेगुलरली? और यू आर अफ्रेड ऑफ मॉक्स? आपको डर लगता है मॉक्स लेने से? आपको लगता है कि रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा, या मेरी जो प्रिपरेशन है वो अच्छी है, बट यू कैन से, यू नो, मैनी टाइम्स वी हैव अ प्रॉब्लम ऑफ फेसिंग अ मिरर, ठीक है? सो आर यू डूइंग दैट? ठीक है. सो दोस्तों, मॉक्स, आर यू टेकिंग देम प्रॉपरली और नॉट? ठीक है. आर यू टेकिंग इट ऑनेस्टली और नॉट? ठीक है. आर यू पुटिंग एफर्ट्स ड्यूरिंग द मॉक्स और नॉट? आर यू टेकिंग सेक्शनल टेस्ट और नॉट? कितने सारे क्वेश्चन एक साथ, बिलीव मी, दिस आर नीडेड टू बी आंसर्ड. ठीक है. इफ यू आर आंसरिंग देम एंड वॉट एवर इज योर आंसर, दोस्तों, वी हैव टू बी वेरी ऑनेस्ट व्हेन वी टॉक अबाउट आवर प्रिपरेशन पार्ट. इफ यू आर नॉट ऑनेस्ट विथ रिस्पेक्ट टू आवर प्रिपरेशन, पॉसिबली द आउटपुट, यू कैन से आफ्टर द कैट एग्जामिनेशन, द रिजल्ट वॉट वी सी मे नॉट बी एज पर आवर रिक्वायरमेंट. ठीक है. एंड पॉसिबली विल बी फेसिंग लॉट ऑफ, यू कैन से, नेगेटिव थिंग्स एट दैट पॉइंट इन टाइम. सो इट इज बेटर दैट वी आर प्रिपेयर्ड टूडे. एंड देन द थर्ड पैरामीटर इज अवर एक्चुअल परफॉर्मेंस. वी मे बी पुटिंग लॉट ऑफ एफर्ट्स ऑन अवर मॉक, वी मे बी डूइंग लॉट ऑफ कंसेप्चुअल एंड थियोरेटिकल आस्पेक्ट, एंड वी मे बी वेरी गुड एट इट, बट अवर एक्चुअल परफॉर्मेंस मे नॉट बी गुड. ठीक है. सो दोस्तों, वॉट वी हैव डन इज वी हैव एक्चुअली put in, you can say, two kind of parameters. One parameter is an input part, second is just checking the output, and based on that we are identifying and we are putting students into these five categories. Naam to dekhiye kya mazedar dale hai, theek hai? What are the categories? CAT DT, theek hai? You know what is the meaning of that? Yes, CAT fighter, CAT striver, CAT amateur, and CAT naive. Okay, so I'm not actually explaining all these words, because I know, being a CAT student, you must be knowing these words. Anyway, coming back to this discussion, that who is a CAT deity? Okay, let me start with that person. CAT deity is a fully prepared guy with respect to concepts. Yes or no? Fully prepared concepts. All syllabus is done, ठीक है? He has practiced a lot. उसके सभी syllabus complete हो चुके हैं. ऐसा नहीं है कि syllabus में कहीं पंगा है, ठीक है? Theory उसको नहीं पता है, ऐसा नहीं है, ठीक है? He is regularly taking mocks, ठीक है? Regularly taking mocks, ठीक है? Regularly. That means he has a proper plan, कोई पंगा नहीं है. He is taking 2 to 3 mocks and his performance is also good. He scores high, ठीक है? He scores high. ठीक है. सो दैट मीन्स वॉट एवर इज प्रिपरेशन, दैट इज परफेक्ट. ठीक है, दैट इज परफेक्ट. नाउ इस बंदे के लिए 99 के ऊपर लाना इज नॉट अ बिग डील, प्रोवाइडेड ही कंसिस्टेंटली मेंटेन्स दिस, यू कैन से, 50 डेज का टारगेट. 50 दिन तक रोज मेहनत कर रहा है, ठीक है? ही एंश्योर्स कंसिस्टेंसी, ही एंश्योर्स टू आइडेंटिफाई राइट स्टफ. ठीक है, क्या चीजें यहां पे उसको परेशान कर सकती है? उसका कंसिस्टेंस इन इंग्लिश मे क्रिएट अ ट्रबल, हिज कंसिस्टेंस इन DILR मे क्रिएट अ ट्रबल. ठीक है, बाकी मैथ्स और इन सब में तो पंगा ही नहीं होगा. ठीक है, सो बिलीव मी, दिस स्टूडेंट हैज टू जस्ट मेंटेन हिज कंसिस्टेंसी, ही हैज टू मेंटेन रेगुलर शेड्यूल, ही हैज टू कंटिन्यू अपीयरिंग फॉर मॉक्स. 2 to 3 डिफरेंट मॉक टेस्ट सीरीज इज द पर्सन शुड ट्राई, ओके? एंड देयर बाय ही विल बी इन अ पोजिशन टू ग्रो विद अ ग्रेट स्कोर. ठीक है दोस्तों, इन बच्चों को आखिरी के 50 दिनों में एक प्रॉपर टॉपर
टॉपर्स माइंडसेट लेके चलना पड़ेगा, अदरवाइज काम नहीं होगा। और टॉपर्स के माइंडसेट के लिए मैंने अलग से वीडियो बना के रखा है, प्लीज वॉच दैट। दैट इज अ सेपरेट वीडियो अबाउट 50 डेज टारगेट फॉर टॉपर्स माइंडसेट। यस, प्लीज वॉच दैट, डेवलप दैट अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, एनश्योर दैट यू आर फॉलोइंग दैट। ओके, नाउ द फाइटर गाय, नाउ हु इज दिस फाइटर गाय? ही इज फुल्ली प्रिपेयर्ड, ठीक है, कंसेप्ट वाइज थ्योरी वाइज नो ट्रबल, ठीक है। नाउ देर इज अ ट्रबल, ठीक है, देर इज अ ट्रबल विथ रिस्पेक्ट टू हिज स्कोर, ठीक है। ही इज टेकिंग मॉक्स रेगुलरली, ही इज नॉट अफ्रेड ऑफ टेकिंग मॉक्स, यस नो, ही इज नॉट अफ्रेड टू टेक मॉक्स, बट हिज स्कोर्स आर फ्लक्चुएटिंग, ठीक है। समटाइम्स इज नॉट स्कोरिंग वेल इन वोकैब, दैट इज वर्बल पार्ट, इज नॉट स्कोरिंग वेल इन DILR, समटाइम्स ही इज गेटिंग ट्रबल्ड इन मैथ्स, ठीक है। सो देर आर लॉट ऑफ फ्लक्चुएशन इज हैपनिंग, ठीक है। हिज माइंड सेट इज नॉट परफेक्ट, इज नॉट अ काइंड ऑफ प्लेयर दैट ही गोज एवरी टाइम एंड ही प्लेज, ही कैन से इज पॉसिबली नॉट इन फॉर्म इन सम डे एंड हिज फॉर्म इन सम अदर डे। समटाइम्स इज स्कोरिंग, लेट्स से आउट ऑफ ही कैन से 2 hour पेपर एंड आई एम जस्ट एज्यूमिंग 100 क्वेश्चंस, ठीक है, आउट ऑफ 300 ही इज पॉसिबली स्कोरिंग सम अराउंड 100 एंड ही कैन से 80 एंड 200 के करीब में कभी कभार, और कभी कभार 100 भी नहीं आता है, ठीक है। इज नॉट एबल टू रीच टू 3-digit नंबर, ठीक है, विच मीन्स ही इज नॉट एबल टू मैनेज, ही कैन से समटाइम्स इवन 30% मार्क्स एंड समटाइम्स इज स्कोरिंग 60% मार्क्स, ठीक है। सो दोस्तों, ये जो फ्लक्चुएशन है, इन बच्चों को ये फ्लक्चुएशन को कंट्रोल कैसे करना, विच आर द फैक्टर्स विच आर क्रिएटिंग ट्रबल टू दिस फ्लक्चुएशन, द बिगेस्ट प्रॉब्लम विद दिस स्टूडेंट्स आर दे हैव अ वेरी गुड कैपेबिलिटी, बट दे हैव अ कैपेबिलिटी विच इज डिपेंडेंट ऑन द आर, यू कैन से मूड, इट इज डिपेंडेंट ऑन द डे। नाउ व्हाई इट इज डिपेंडेंट ऑन द मूड एंड व्हाई इट इज डिपेंडेंट ऑन द डे, primarily they have a problem with respect to their own analysis, theek hai, they are not able to find out where they are getting into trouble, theek hai, they are not, you can say, developing their error log, okay, so they have to start developing their error log, theek hai, they have to find out in everything what they put efforts into, ठीक है, they have to find out where they are going wrong, ठीक है, they have to find out root causes, ठीक है, तो उनके analysis में कहीं दिक्कत है, yes or no, ठीक है। कभी कभार they have a problem in terms of conceptual aspect as well in certain difficult areas, ठीक है, उनको लगता है कि 70-80% तक के questions तो बहुत manageable है, पर जो topper तक ले जाने वाले जो इनसे numbers है, वो number में कहीं फंस जाते हैं, ठीक है। सो दोस्तों, दे हैव अ वेरी स्ट्रॉन्ग कैपेबिलिटी ऑफ रीचिंग टू 99% एंड दिस आर द स्टूडेंट्स हु विल डेफिनेटली रीच टू 99% और दे विल नॉट डेफिनेटली रीच टू 99%। द ओनली थिंग विच विल डिटरमाइन दिस इज नेक्स्ट 50 days, ठीक है, 50 दिन में उन्होंने क्या किया उसके ऊपर सब कुछ डिपेंड करेगा, ठीक है। अगर उन्होंने ये मन में ठान लिया कि यस आई हैव टू रीच टू दिस, बट नाउ दे नो, है ना, इट इज लाइक जोश कि भैया मैं कर दूंगा, पर होश भी चाहिए ना कि एग्जैक्टली कहां गलतियां करता हूं मैं, ठीक है, ऐसी क्या चीज है जो मुझे नहीं आती है, ठीक है, वो ऑनेस्ट, जो ब्रूटली ऑनेस्ट होना है ना, वो उनको होना है, ठीक है। दिस पीपल रिक्वायर ब्रूटल ऑनेस्टी, ठीक है, दे रिक्वायर, है ना, ब्रूटल ऑनेस्टी, ठीक है, दे रिक्वायर ब्रूटल ऑनेस्टी, ओके। देन वी हैव अ कैट स्ट्राइवर, नाउ हु आर दिस पीपल, पॉसिबली दे आर फुल्ली प्रिपेयर्ड और दे आर हाफ प्रिपेयर्ड, देर आर लॉट ऑफ केसेस हियर, ठीक है, दे आर फुल्ली प्रिपेयर्ड और दे आर हाफ प्रिपेयर्ड, इधर दे आर हाफ प्रिपेयर्ड एंड दे आर टेकिंग मॉक रेगुलरली, ठीक है, और दे आर फुल्ली प्रिपेयर्ड बट दे आर नॉट रेगुलर, ठीक है, इन टेकिंग मॉक, दे आर इरेग्युलर, ठीक है। नाउ दिस इज वेयर द प्रॉब्लम इज, ठीक है, मतलब केसेस है, ठीक है, या तो वो फुल्ली प्रिपेयर्ड है और मॉक रेगुलरली लेता नहीं है, ठीक है ना, या तो वो हाफ प्रिपेयर्ड है और यू कैन से मॉक को मतलब रेगुलरली लेता है, ठीक है, मतलब यही आउटपुट होगा, यही तरीके के स्टूडेंट होंगे जहां पे उनकी कंसिस्टेंसी प्लेज अ वेरी डिफिकल्ट, मतलब वेरी प्रॉब्लमेटिक पार्ट। स्ट्राइवर है, ठीक है, दे आर पुटिंग एफर्ट्स, ठीक है, उनको लगता है दे विल सर्वाइव एंड दे विल सर्वाइव एक्चुअली, ठीक है, दे आर स्ट्राइवर, दे विल बी इन अ पोजिशन टू सर्वाइव इन एनी सिनारियो,
ठीक है, वॉट एवर कम्स टू दियर वे दे विल बी इन अ पोजिशन टू एडजस्ट, ठीक है। पर दोस्तों वो सिर्फ एडजस्टमेंट, जुगाड़ या इस तरीके से एक ऐसे कवर अप में रह जाएंगे, ठीक है। दे आर नॉट वेल प्रिपेयर्ड, ठीक है, दे आर नॉट द काइंड ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, जो सीधे एक बड़े 99% या इस लेवल तक पहुंचेंगे। क्यों नहीं पहुंचेंगे? क्योंकि उनको आज जब उन्होंने एक मॉक दिया और उनको लगा कि ये क्वेश्चन नहीं आते, तो बस उसी के ऊपर एफर्ट लगाने पहुंच गए, ठीक है। अच्छा, आज उनको इंग्लिश में दिक्कत हुई तो इंग्लिश में उन्होंने एक आध दो हफ्ता लगा दिया, ठीक है। आज उनको कोई पर्टिकुलर चीज में दिक्कत हुई, सो सम ऑर द अदर वे दे ट्राई टू कवर अप। नाउ यू नो व्हेन यू आर नॉट फुल्ली प्रिपेयर्ड, ठीक है, व्हेन यू आर नॉट फुल्ली प्रिपेयर्ड, ठीक है, आपको सब जगह पे प्लग इन करके जाना पड़ेगा कि अच्छा आज यहाँ पे पंगा हुआ उसको रोको, आज यहाँ पे पंगा हुआ उसको रोको, ठीक है। दिस इज व्हाट दैट यू डू, ठीक है। इफ यू आर नॉट फुल्ली प्रिपेयर्ड, इवन इफ यू आर फुल्ली प्रिपेयर्ड एंड यू आर नॉट अपियरिंग फॉर मॉक, ठीक है, यू आर नॉट गेटिंग रियल इन्फॉर्मेशन, ठीक है, कि एग्जैक्टली जो मुझे आता है वो सही में आता है कि नहीं आता है, ठीक है। आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस, ठीक है, ये बात आपको समझ में आ रही है? बिल्कुल दोस्तों, ये जो स्ट्राइवर्ड स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, स्ट्राइवर्ड स्टूडेंट्स, मुझे लगता है कि ये करीबन इंडिया में आज की तारीख में, ठीक है, जो कैट एस्पायरेंट है, जिन लोगों ने कैट का फॉर्म भरा था, उनमें से 60-70% स्टूडेंट्स विल बी इन दिस कैटेगरी। 60-70%, दैट्स ह्यूज नंबर। उन 60-70% में से 10% बच्चे, 15% बच्चे विल फॉल इनटू दिस कैटेगरी, बाकी लोग तो नीचे चले जाएंगे। क्यों नीचे चले जाएंगे? क्योंकि वो एफर्ट नहीं लगाएंगे, उनको सही रास्ता नहीं पता है कि क्या करना है, उनको रास्ता नहीं पता, तो दिल रियलाइज कि यार हम तो फंस गए, ठीक है। बट बिलीव मी, यू शुड नो दिस, आपको पता होना चाहिए कि आप स्ट्राइवर कैटेगरी के हो, आपकी प्रिपरेशन आधी हुई है या पूरी हुई है, आप मॉक आधे लिखते हो या पूरे नहीं लिखते, मतलब वॉट एवर इज योर एस्पेक्ट, यू शुड नो दिस, ठीक है। सम और दी अदर वे यू हैव टू कवर अप। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, जब तक आपका पूरा सिलेबस कवर नहीं होता है, तब तक आप आगे की दुनिया के बारे में सोच ही नहीं सकते हो। ये तो पहले दिमाग में लगा दीजिए, सिलेबस पूरा कंप्लीट होना चाहिए, पीरियड, खत्म, और कुछ सोच नहीं सकते। सिलेबस पूरा कंप्लीट होना चाहिए और मिनिमम 35 मॉक लिखने चाहिए, खत्म। इतनी चीज तो चाहिए ही चाहिए। अब उसके लिए आपको जो करना है आप करिए। इफ यू आर नॉट डूइंग इट, इट इज अ प्रॉब्लम। अगर आप उसको सही तरीके से एफर्ट नहीं लगा रहे हो तो आपको दिक्कत होने वाली है। आई होप इट इज वेरी क्लियर टू एवरीवन। सबको ये बात समझ में आ रही है? बिल्कुल। सो सबसे पहला काम आपका टारगेट होगा, आपके थ्योरीज कंप्लीट करिए, ठीक है, और आपके मॉक्स का प्लान करिए और मॉक्स लिखिए, ठीक है। फॉरगेट अबाउट योर स्कोर, अभी आप उसकी चिंता ना करें, जो भी स्कोर आएगा उस स्कोर से अपने आप को एनालाइज नहीं करिए, ठीक है। कुछ दिनों में 7-8 टेस्ट देने के बाद आप ऑटोमेटिकली बहुत अच्छे कैटेगरी पे पहुंच जाओगे, आपको चिंता नहीं होगा। सो डोंट वरी अबाउट इट, है ना, डोंट गेट डिसहार्टन, डोंट वरी एट ऑल, ठीक है। यू हैव इनफ टाइम, यू कैन प्रिपेयर फॉर दैट, ओके। देन कम्स कैट एमेच्योर, ठीक है। उन्होंने कैन से एक तरीके से देखे तो ये ऑब्वियसली हाफ प्रिपेयर्ड है, ठीक है, हाफ प्रिपेयर्ड है, ठीक है। इनका सेल्फ एस्टीम बहुत बड़ा है, ठीक है, सेल्फ एस्टीम बहुत बड़ा है। उससे क्या होता है, उनको लगता है कि यस आई नो कैट की तैयारी कैसे करनी है, आई नो इट, ठीक है, बिकॉज आई हैव हर्ड अ लॉट, ठीक है, आई नो चीजों को कैसे मैनेज करना है। आई ओनली नो दैट, आई डोंट डू दैट। There is a difference between knowing and doing it. There is a gap between them. Knowing and doing gap. ठीक है, this people knows a lot. Half prepared है, ठीक है, mock शायद 2-3 ही लिखे हैं, ठीक है, scores के बारे में तो कुछ बोल नहीं सकते, ठीक है। So दोस्तों, ये लोगों को पता तो सब कुछ है कि अच्छा अच्छा ये सिलेबस आता है, अच्छा अच्छा कैट में तो ऐसा हुआ था, अच्छा कैट तो फलाना है, दिखना है, मतलब their mind works. Because possibly they have a kind of good communication skills, ठीक है, they have a good analytical power, but उन्होंने effort ही नहीं मारे, ठीक है, so they are amateur for CAT, ठीक है, just like you are amateur at camera, ठीक है, अगर आप camera का आप amateur हो या कोई भी game के अगर आप amateur हो, ठीक है, तो आपको लगता क्या है, आता तो सब है, knowledge तो सब है, but in reality we don't know that, yes or no, ठीक है, in reality we are not really knowing it. ठीक है, वी ओनली हैव अ फीलिंग दैट आई नो एवरीथिंग, ठीक है, बट वी आर नॉट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, समन वॉज अ रॉक क्लाइंबर एंड इज एन एमेच्योर, नाउ ही मे हैव अ वेरी यू कैन से अ डीप डिजायर टू यू कैन से क्लाइंब माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट
चढ़ना ये मैच्योर के बस की बात नहीं है, ठीक है. इट रिक्वायर्स मिनिमम यू कैन से 3 to 5 years ऑफ कंसिस्टेंट एफर्ट्स, ये सर नो, ठीक है, विथ कंप्लीट नॉलेज, ठीक है, विथ प्रॉपर एफर्ट्स. सिमिलरली अ कैट, कैट भी एक तरीके से माउंट एवरेस्ट क्लाइंब करने की बात है. इट इज़ नॉट दैट सिंपल स्टफ कि आपको पता है थोड़ा थोड़ा और आपने कर दिया. ना ना भैया, ठीक है, इट इज़ अ गैप ऑफ नोइंग एंड डूइंग, यस नो. सो ये बच्चों को समझना है, इट इज़ नोइंग एंड डूइंग गैप, एंड दैट्स वाई दे कैन नॉट, मतलब दे आर नॉट रिक्वायर्ड टू टॉक अ लॉट, दे हैव टू एंश्योर दैट दे आर पुटिंग एफर्ट्स बाय अगेंस्ट सॉल्विंग लॉट ऑफ क्वेश्चंस. द ओनली वन थिंग दे हैव टू डू इज पर चैप्टर, पर चैप्टर, ठीक है, मिनिमम 40 क्वेश्चंस का टारगेट लगाओ दोस्तों, मिनिमम 40 क्वेश्चन का टारगेट लगाओ. प्रोटैलेंट की तरफ से टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको बहुत सारा कंटेंट मिलता है दोस्तों, प्लीज उसको फॉलो करिए. इफ यू आर एबल टू मैनेज यू कैन से दोज क्वेश्चंस, बिलीव मी इट विल बी वंडरफुल, ठीक है. एंड देन कम्स कैट नाइव स्टूडेंट्स, दे हैव फिल्ड द फॉर्म, ठीक है, दे हैव नॉट प्रिपेयर्ड, ठीक है, दे नो सिलेबस, ठीक है, दे हैव अपीयर्ड फॉर 1 or 2 मॉक्स, बट दे आर नाइव, दे हैव अ गुड एम, they have good goal in their mind ki yes in the last 50 days I will possibly reach to some 80-85% yes you can reach to that theek hai but dosto you should know what to prepare pro talent ka jo channel hai hamara wahan pe pura ka pura cat ka syllabus humne zero se diya hai please go through that we have ensured all videos are provided to you every small details are provided in all topics maths ka topic cover ki hai LRDA के हर फंडामेंटल कवर की है, RCVA के हर फंडामेंटल कवर की है, प्लीज़ गो थ्रू देम, दे आर वेरी क्रूशल. अगर आपने उन वीडियोस को देखा और साथ में मॉक टेस्ट कर दिया, बिलीव मी आपका काम हो गया, आपको 80-85% तक जाना है, आप कर सकते हैं. ये वैसे बच्चे हैं जिन्होंने अगेन से कुछ भी काम नहीं किया, एकदम जीरो से कहानी चालू कर रहे हैं, दे आर एट जीरो लेवल. इफ यू आर एट जीरो लेवल दोस्तों, द ओनली वन थिंग इज देयर दैट यू विल हैव टू स्टार्ट फ्रॉम, जस्ट अ मिनट, यस, यू विल हैव टू स्टार्ट फ्रॉम जीरो ऑन प्रो टैलेंट साइट. प्रो टैलेंट के यूट्यूब चैनल के ऊपर ऑल वीडियोज आर अवेलेबल, सिंपली फॉलो देम, ठीक है. स्टार्टिंग से वीडियो चालू करिए, एक एक छोटी छोटी चीज करिए, आपका काम हो जाएगा. इज दैट कंफर्टेबल विद एवरीवन? सो दोस्तों, मेरी तरफ से आपके लिए ये एक मजेदार सा एनालिसिस था, सो दैट यू आर रियली अवेयर कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, कौन सी चीज पे ध्यान देना है. ये आपके लिए दोस्तों, फॉलो करिए इसको, बिलीव मी इट विल गिव यू लॉट ऑफ एडवांटेज, ठीक है. आपकी पढ़ाई को एक सही राह, सही डायरेक्शन, एक सही सोच मिलेगी, और ये प्रॉपर स्ट्रेटेजी है जो आपको मदद करेगा. मेक श्योर दैट यू अप्लाई दिस एंड एंश्योर दैट यू हैड अ वंडरफुल स्कोर इन योर कैट 2020. ऑल द बेस्ट फ्रॉम माई साइड. डो नॉट मिस आउट टू लाइक दिस वीडियो, टू शेयर दिस वीडियो टू लार्ज नंबर ऑफ पीपल. डो नॉट मिस आउट टू सब्सक्राइब टू आवर चैनल. पुट दैट ऑन, यू कैन से क्लिक ऑन दैट बेल आइकन. And at the same time, join our Telegram channel whose link is provided in the description link. Telegram channel ko join karna hai, bahut simple sa kaam hai. Aapke phone pe Telegram icons ka Telegram app download honi chahiye. Fir jo humne link di hai, us link ko usi app mein kholiye, khul jayegi. Is that comfortable? All the best.